नमस्कार, मैं गोविंद पारिक। बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पारिक प्रेजेंटेशंस पर। आज तारीख है 17 अगस्त, वार शनिवार। तो चलिए शुरू करते हैं आज के समाचार। नमस्कार, मैं दिशा। दांडेली के नगर सभा में आज नगर सभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष पद का चयन स्थानीय विधायक श्री आरवे देशपांडे जी के उपस्थिति में और सह आयुक्त श्री कनिष्क शर्मा जी के निगरानी में हुआ। अध्यक्ष पद के लिए श्री अशफाक शेख और उपाध्यक्ष पद के लिए श्रीमती शिल्पा कोड़े जी का चयन हुआ। नमस्कार, मैं कांचना कामळे, भारतीय जनता पार्टी एससी मोर्चा के उत्तर कन्नड़ जिला के कार्यदर्शी श्री भीमसी बादुली जी ने द्वितीय दर्जे के सहायक अफसर के तबादले को लेकर प्रश्न चिन्ह खड़े किए। सुनते हैं उन्होंने क्या कहा। नमस्कार, नानु भीमसी बादुली, बीजेपी एससी मोर्चा उत्तर कन्नड जिले कार्यदर्शी। नानु ಈ ಚಾನೆಲ್ ಮುಖಾಂತರ ಹೇಳುವುದೇನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ರಾಜ್ಯಪಾಲರ ಆದೇಶ ಹಾಗೂ ಸರ್ಕಾರಿ ಅಧೀನ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಅಲ್ಪಸಂಖ್ಯಾತ ಕಲ್ಯಾಣ ಹಜ್ ಮತ್ತು ವಕ್ಫ್ ಇಲಾಖೆಯ ಅಧೀನದಲ್ಲಿ ಆಜ್ಞಾಪನೆ ಪತ್ರ ವರ್ಗಾವಣೆ ಪತ್ರವನ್ನು ಹೊರಡಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಇದರಲ್ಲಿ ಕಾಶಿನಾಥ್ ಬಣಂಕರ್ ಅವರನ್ನು ವರ್ಗಾವಣೆಯಾಗಿದೆ. ಇವರನ್ನು ಅಲ್ಪಸಂಖ್ಯಾತ ಕಲ್ಯಾಣ ಇಲಾಖೆ ಉತ್ತರ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲಾಧಿಕಾರಿ ಅವರನ್ನು ವರ್ಗಾವಣೆ ಮಾಡದೆ ಇಟ್ಟುಕೊಂಡಿರುತ್ತಾರೆ. ಇವರನ್ನು ಯಾಕೆ ವರ್ಗಾವಣೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಪ್ರಶ್ನಿಸಿದಾಗ ಜಿಲ್ಲಾಧಿಕಾರಿಯವರು ಹೇಳುವುದೇನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಕೆಲವು ಲೆಕ್ಕಪತ್ರಗಳು ಅದನ್ನು ಸರಿಪಡಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಇಟ್ಟುಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ನಮಗೆ ಮಾಹಿತಿಯನ್ನು ಹೇಳ್ತಾರೆ. ನಮಗೆ ಅನಿಸಿಕೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಸುಮಾರು ವರ್ಷದಿಂದ ಮಾಡಿರುವಂತಹ ಲೆಕ್ಕಪತ್ರಗಳನ್ನು 15 ದಿನದಲ್ಲಿ ಲೆಕ್ಕಪತ್ರ ಸರಿಪಡಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಆಗುತ್ತಾ ಅನ್ನೋ ಪ್ರಶ್ನೆ ಉದ್ಭವ ಆಗುತ್ತಿದೆ. ಇಲ್ಲಿ ಈ ಅಲ್ಪಸಂಖ್ಯಾತರಲ್ಲಿ ಮುಸ್ಲಿಂ, ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್, ಜೈನ್, ಪಾರ್ಸಿ, ಸಿಖ್ ಇವರೆಲ್ಲರೂ ಒಳಗೊಂಡಿರುತ್ತದೆ. ಕೆಲವೊಂದು ಯೋಜನೆಗಳನ್ನು ಬಂದಿರುತ್ತದೆ. ಮುಂಚೆ 2 ವರ್ಷ ಹಿಂದ್ಗಡೆ ಆಫ್ಲೈನ್ ಆಗಿತ್ತು, ಅದರ ನಂತರ ಆನ್ಲೈನ್ ಮುಖಾಂತರ ಅರ್ಜಿಗಳನ್ನು ಮಾಡಿರ್ತಾರೆ. ಇವರು ಎಷ್ಟರ ಮಟ್ಟಿಗೆ ಇದನ್ನು ಸರಿಪಡಿಸಿರುತ್ತಾರೆ ಅನ್ನೋದು ನನಗೆ ಸಂಶಯವಾಗ್ತಾ ಇದೆ. ಇದರಲ್ಲಿ ಸುಮಾರು ಭ್ರಷ್ಟಾಚಾರ ನಡೆದಿರಬಹುದು ಅಂತ ನನಗೆ ಸಂಶಯನೂ ಬರ್ತಾ ಇದೆ. ಇವರನ್ನ ಏನು ಆದೇಶ ಬಂದಿದೆ ಅದರ ಮುಖಾಂತರ ತಕ್ಷಣದಿಂದನೇ ವರ್ಗಾವಣೆ ಮಾಡಬೇಕು. ಒಂದಾನೇ ಹೇಳಿ ವರ್ಗಾವಣೆ ಮಾಡದೇ ಇದ್ದ ಪಕ್ಷದಲ್ಲಿ ನಾವು ಉಗ್ರ ಹೋರಾಟವನ್ನು ಹಾಗೂ ರಸ್ತಾರೋಕವನ್ನು ಹಮ್ಮಿಕೊಳ್ಳಬೇಕಾಗುತ್ತದೆ.
धन्यवाद। दांडेली के पेपर मिल में वेतन वृद्धि समझौते को लेकर धरने पर बैठे आज दूसरे दिन यूनियन नेताओं से स्थानीय विधायक श्री आरवी देशपांडे जी ने मुलाकात की। उन्होंने पेपर मिल के व्यवस्थापकों से बात करने का भरोसा दिया और इस समस्या को आपस में बातचीत कर सुलझाने की सलाह दी। क्या भाई क्या चाहते है, कम से कम बोलो तो मुंह बंद करके करेंगे। आप बोल तो सही, उतना दे सकता है नहीं सकता, मैं बोल देता हूँ ऐसा तो नेगोशिएशन तो वो ना ये नहीं है मैं देता उत्तर से मत ओड देला नेगोशिएशन यार पड़ता रहे आप लोग और जेन पड़ता रहे जेन तब तो ये वो करे मार दो सर ये तो वो सिटी से नाव कहता है 7002 रुपीस और दी सिटी से ಸತ್ಯ ಪ್ರಿನ್ಸಿಪಲ್ ಅವ್ರಿಗೆ ಗೊತ್ತೈತಿ ಸಿ ಟಿ ಸಿ ಹೇಳದವ 55,000 ಹೇಳ್ತಾರ ಅವರು ಆದ್ರೆ ಇದ್ರೊಳಗೆ ಸಿ ಟಿ ಸಿ ನಾವು 7,000 ಅವ್ರು ಅಂದ್ರೆ ನನಗ್ರಿ ನೀವು ಇಲ್ದಿದ್ದಾಗ 58% ಮೆಡಿಕಲ್ ಅಂದ್ರೆ ಈಗ ನಾವು ಮಾತಾಡೋದು ಬಡ ಯಾಕೆ ಗೊತ್ತಾನ ಈಗ ನಾವು ಮಾತಾಡಿದ ಕೂಡ ಅವ್ರು ಬಹಳ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ಇರ್ತಾರ ಈಗ ಈಗ ಮಾತಾಡಿದ ಅವ್ರು ಹಾಕಿರ್ತಾರ ಅದು ಸತ್ಯನೇ ಹೇಳ್ಬೇಕು ಎಲ್ಲ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಸತ್ಯನೇ ಹೇಳ್ಬೇಕು ಖುಷಿ ಅದು ನಾವು ಬರ್ಲಿಕ್ಕೆ ನಾವು ಸೆಟಲ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ತಯಾರಿದ್ದೀವಿ ಬಟ್ ಅವರು ಡಿಲೇ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಮಾಡಿಸ್ಕೊಂಡಿಲ್ಲ ಸರ್ ಅವ್ರು ಏನು ಏನು ಹೇಳಿದ್ರು ಅಂದ್ರೆ ನಿಮ್ಮ ಲಾಸ್ಟ್ ಇರೋದು ನಾವು ಬಿಡಿ ನಾವು ಸ್ಟಾಪ್ ನಾವು ಸಹಿ ಈ ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಇದು ಸ್ಟಾಪ್ ಅಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ಇದೆ ನಮ್ಮ ಲಾಸ್ಟ್ ಅಂದ್ರೆ ಅವ್ರು 3,600 ಇದು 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 ಪಾರ್ಟ್ ಬಿಟ್ಬಿಟ್ಟು ಈ ಕನ್ಫ್ಯೂಷನ್ ಎಲ್ಲಿ ಚಲೋ ಮಾಡಿ ಆಗಿದೆಯ ಅವ್ರು ಪರಮನ್ಸಿ ಮಾಡೋ ಮಾಡೋದ್ರೆ ಸೆಟ್ ಅಪ್ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಸರ್ ಓವರ್ ಅಂಡ್ ವೇಕೆನ್ಸಿ ಇದು ಅದು ಮಾಡೇ ಬರ್ತಾರೆ ಅಪಾರ್ಟ್ ಫ್ರಮ್ ದಟ್ ಲೀಗಲಿ ಯು ಆರ್ ನಾಟ್ ಸಪೋಸ್ ಟು ಯಾಕಂದ್ರೆ ಎಲ್ಲ ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟ್ ವರ್ಕರ್ಸ್ ಪರ್ಮಿಟ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಈವನ್ ದಿ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಅಲ್ಲ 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 ನಾವು ನಂಬಿದ್ರೆ ಇಂಪಾಸಿಬಲ್ ಥಿಂಗ್ ಅದಕ್ಕೆ ಅಟ್ಲೀಸ್ಟ್ ನೀವು ಸಟ್ ಪೀಪಲ್ ವರ್ಕಿಂಗ್ ಸಿನ್ಸ್ ಡೆಕೆಡ್ಸ್ ಟೋಲ್ಡ್ ಅದನ್ನ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ವಿಲ್ ಹ್ಯಾವ್ ಜಸ್ಟ್ ಓಪನ್ ಇಟ್ ನಾಟ್ ಟೆಲಿಂಗ್ ದಟ್ ಮಸ್ಟ್ ಫಿಗರ್ ಇಸ್ ಇಮ್ಮಟೀರಿಯಲ್ ಹಿಂಗೆ ಆ ಇದ್ರೊಳಗೆ ಲೈನ್ ಆಗಿ ತೊಗೊಂಡು ಹೋಗ್ಬೇಕಂತ ಅವರು ಅವರು ಹೇಳಿದ್ರು ಮ್ಯಾನೇಜರ್ ನಾನು ಆ ಕಡೆಗೆ ಏನು ಚಾಲೂ ಮಾಡಿದೆ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಇಸ್ ಅ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ ನಾ ಸುಳ್ಳು ಅಲ್ಲಿ ಮಾತಾಡೋದು ಎಲ್ಲಿ ಮಾತಾಡೋದಿಲ್ಲ ರೈಟ್ नमस्कार, मैं गीता अर्जुन शिकारीपुर मुंबई के कुछ निवासी गोवा से गोकर्ण वाया दांडेली साइकिल द्वारा जाते हुए हमें मिले। हमने उनसे बात की और दांडेली के प्राकृतिक सौंदर्य के बारे में उनसे पूछा।
माता की। नमस्कार। कहते हैं स्वास्थ्य सही है तो सब सही है, और स्वास्थ्य सही रहने के लिए स्विमिंग और ये जो देख रहे हैं साइकिलिंग, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। इससे क्या होता है, सारे व्यायाम पूरी शरीर की ऊर्जा एकत्र हो जाती है। यहाँ कई महानुभाव है, आपका शुभ नाम? माधव। माधव, माधव जी आप लोग कहाँ से आए हैं और कितने लोग हैं? हम मुंबई से आए हैं। मुंबई से? हाँ, और हम टोटल 21 लोग हैं। 21? हाँ, वेरी गुड। हाँ, और ये हमारा साइकिलिंग का पर्पज़ है कि जो अपनी फिटनेस है, हेल्थ है, उसको बनाए रखने के लिए सभी अलग अलग फील्ड में बिजी शेड्यूल में लगे रहते हैं। हाँ। तो हम वीकेंड पे या दो बार साल में ऐसे प्लान शेड्यूल करते हैं राइड्स, जिससे कि हमको अपने आप को रिज्यूनाइट करने के लिए मौका मिले, हम फ्रेश एनर्जी से वापस अपने काम पर जाके काम कर सकते हैं। अच्छा, तो आप अपना एक शेड्यूल बना लेते हो कि साल में दो बार? साल में दो बार का एक शेड्यूल बना लेते हैं। हाँ। और उस शेड्यूल के लिए हमारे भाई सुबोध है। सुबोध आगे आइए, जो आगे आइए, आगे आइए, आगे आइए। पूरा शेड्यूल बनाते हैं। हाँ। पूरे स्पॉट्स वगैरह डिसाइड करते हैं, और प्रेफरेंस होता है कि हम जितना हो सके उतना नेचर के नज़दीक जाएं। नेचर के नज़दीक जाने का फायदा होता है कि हम शहरों में रह के जो पोल्यूशन क्रिएट करते हैं, नेचर के नज़दीक जाने के बाद एहसास होता है कि उसकी वैल्यू क्या है। और यही मैसेज हम हमारे चैनल इंस्टा चैनल नाम बताइएगा। चैनल आयरोली एंथुसियास्टिक ग्रुप, आयरोली एंथुसियास्टिक साइक्लिस्ट ग्रुप के थ्रू। हाँ। हम यही मैसेज हर एक को देते हैं। बहुत बढ़िया। हम बच्चों में भी ये अवेयरनेस क्रिएट करने के हिसाब से कोशिश करते हैं कि संडे राइड्स अरेंज हो, सो दैट जो स्कूल के बच्चे हैं अपनी छुट्टी के दिन सुबह सुबह देर सुबह तक सोने की बजाय वो जाग जाए और एटलीस्ट अपने अपने एरिया में 10 किलोमीटर का राइड ले लें। तो उसमें बचपन से उनमें एक बार ये आदत लग गई, नेचर के प्रति प्रेम, खुद के स्वास्थ्य के प्रति प्रेम। बहुत बढ़िया। और अपने पर्यावरण को बचाने के हिसाब से हम बहुत कुछ सेव कर सकते हैं। हमारे में से बहुत सारे साथी ऐसे हैं जो साइकिल से अपने ऑफिस आते जाते हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। गौर कीजिएगा, साइकिल से ऑफिस आते जाते हैं। वजह क्या है? स्वास्थ्य। वजह क्या है? पर्यावरण। वजह है हम सब मजबूत रहें। और आप तो नौजवान हो, और भारत का भविष्य नौजवानों के हाथों में है, मोदी जी कहते हैं, बराबर है? नौजवान भी, और यहाँ पे 40-50 सबके ऊपर, एज के ऊपर कैटेगरीज है, तो ऐसा नहीं है कि सभी उम्र के लोग है ना। तो आपकी एकता को भी ये करता हूँ, महिलाएं आ गया, ये देखिए 56 एज के है। आप क्या बोलना चाहेंगी सभी देशवासियों को? मैं बोलना चाहूँगी कि साइकिलिंग करने से हम अपने प्रकृति को और बचा सकते हैं। जहाँ हम पॉसिबल हो साइकिल से जाएं, इसके बजाय कि बाइक और कार लेना, है ना। यस, बहुत बढ़िया। और एक महिला माता थी, है ना, गॉगल पहनी हुई है माता, थोड़ा पीछे लेना भैया, क्या बोलना चाहेगी? बस साइकिल की सवारी करिए, खुश रहिए। खुश रहिए। खुश कैसे रह सकते हैं? साइकिल चला के कैसे खुश रह सकते हैं? पर्यावरण के साथ रहोगे तो आप अपने आप खुश ही रहोगे। हाँ, वजह है साइकिल चलाने से एनर्जी बढ़ती है, ऊर्जा बढ़ती है, चेहरे का रौनक बढ़ती है, बराबर है, है ना, और हम तंदुरुस्त रहते हैं। बोलिए प्लीज। वो दांडेली देखने के लिए बेंगलोर से आई है। ओह हा, एक बात पूछता हूँ, ईमानदारी से बोलिएगा और सभी पूरी तबीयत से बोलिएगा, मेरी दांडेली आपको कैसी लगी? बहुत ही खूबसूरत, जन्नत जैसी। जन्नत एक नंबर। हमें ऐसा लगा कि दांडेली के जंगलों में आने के बाद इतना अच्छा ऑक्सीजन मिल रहा है कि कहीं हमारे फेफड़ों में आग न लग जाए। हमें इतनी स्वच्छ हवा लेने की आदत नहीं है। और बहुत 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 हमारी एनर्जी चार गुना ज्यादा बढ़ गई है। दांडेली लई भारी। सभी से निवेदन है, दांडेली घूमने आइए, बहुत सुंदर प्रकृति की गोद में बसा ये मेरा शहर दांडेली है। कल हमने आपसे सवाल पूछा था कि स्वामी विवेकानंद जी का जन्म कौन सी ईस्वी सन में और कहां हुआ था। सही जवाब है 12 जनवरी 1863, स्थान कोलकाता। सही जवाब देने वाले हैं विशाखा सौदागर, संजय जांबोटकर, बसवराज हिरेमठ, मोहनलाल खटोड़।
योगेश कदम, लतीफा शेख, मल्लिकार्जुन एनएच, केशव रांधड़, इरशाद मिर्जा, दत्ता प्रभु, संजीव महाले, साई किरण नाइक, अभिषेक यादव, खादर दुरानी, महादेव हुबलीकर, कोमल लोखंडे, अब्दुल रजाक शेख, संदीप डोंबार, प्रमोद अंकनवर, मंजुनाथ पाटिल, विजय कुमार शर्मा, नागेश लोगावी, उत्तम आचारी, अब्दुल गोरी, श्रीकांत गौड़ा, शीला विनायक, ललिता हिरेमठ, परशुराम कंगलारकर, आप सभी ने बिल्कुल सही जवाब दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। आज का सवाल, कहते हैं मनुष्य का शरीर 5 तत्वों से बना है। कमेंट्स में जरूर बताइएगा कि वो 5 तत्व कौन से हैं। अंत तक हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। मैं सुनील एमएच, कल फिर मुलाकात होगी हमारे इसी चैनल पारिक प्रेजेंटेशन पर।